अगर आप ट्रेन में पालतू जानवर जैसे डॉग को ले जाना चाहते हो और चाहते हो कि वो आपके साथ ही रहे तो उसके लिए क्या नियम है, चलिए जानते हैं। पालतू डॉग को ले जाने के लिए सबसे पहले आपको अपना टिकट फर्स्ट क्लास एसी में करवाना होगा, क्योंकि एसी 2 टायर, एसी 3 टायर, एसी चेयर कार, स्लीपर क्लास और सेकेंड क्लास के डिब्बों में पालतू जानवरों को ले जाने की अनुमति नहीं है। फिर टिकट कंफर्म होने के बाद आपको अपना बोर्डिंग स्टेशन के पार्सल ऑफिस जाना होगा। फिर वहाँ पे आपके डॉग के लिए आपसे फॉर्म फिल कराया जाएगा, जिसमें उस डॉग का फिटनेस और वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट देना होगा। फिर डॉग के वेट के हिसाब से आपको चार्ज देना होगा। फिर आप अपने डॉग को अपने साथ ले जा सकते हैं। वैसे आपके पास कौन सा पालतू जानवर है, कमेंट में जरूर बताइएगा।